हेलो दोस्तों, मैं राजेश वर्मा। आप देख रहे हैं रियल सर्विस यूट्यूब चैनल। दोस्तों, हमारे एक व्यूअर्स का सवाल था कि क्या फ्रिज में जो डली गैस है वो कितने समय बाद ख़त्म हो जाता है। तो दोस्तों, ऐसा नहीं है कि फ्रिज में जो गैस है वो कुछ साल, कुछ महीने, कुछ दिनों के बाद ख़त्म हो जाती है। ऐसी बात नहीं होती है, क्योंकि फ्रिज में जो डली गैस है वो बिल्कुल भी ख़त्म नहीं होती। एक्चुअल में उसमें कई बार प्रॉब्लम्स आ जाती है। कहीं पाइप से कुछ पंचर या लीक होने के कारण से जो फ्रिज के अंदर जो डली होती है गैस वो लीक कर जाती है, वहां से उड़ जाती है, जिसके कारण फ्रिज में जो डली गैस है वो खत्म हो जाता है। दूसरा, अगर फ्रिज में गैस है तब भी कई बार फ्रिज में कुछ पाइपलाइन में कचरे वगैरह आ जाने के कारण से गैस प्रॉपर नहीं दौड़ती है, इसलिए उस समय जो गैस होती है वो एक जगह पे जाके ब्लॉकिंग हो जाती है और प्रॉपर काम नहीं करता, इसलिए फ्रिज कई बार ठंडा नहीं करता। तो इस स्थिति में जो गैस है फ्रिज में रहती है, लेकिन वो जो गैस है काम नहीं कर पाती है, इसलिए हमें गैस चेंज करने की ज़रूरत पड़ती है। तो दोस्तों, हमने इस वीडियो में जाना कि फ्रिज के अंदर की जो गैस है वो लगभग ख़त्म नहीं होती है। प्रॉब्लम होने के कारण से हमें गैस को चेंज कराने की ज़रूरत पड़ती है। दोस्तों, ये हमारी छोटी सी ट्यूटोरियल वीडियो थी। अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और अपनों के साथ शेयर कीजिएगा। हम फिर मिलेंगे एक नई वीडियो में।